A very good morning to all students. Once again, we are coming to introduce a new topic of class 12 accountancy. As you know very well, in the last few videos, we already discussed the port questions related to the chapter number 1, that is a not-for-profit organization, chapter number 2, accounting for partnership firm fundamental, chapter number 3, change in profit sharing ratio, chapter 4, admission of a partner, chapter 5, retirement and death of a partner, and last chapter of the volume 1, that is a dissolution of partnership firm. So in this video, let's discuss, revise, recall all the concept of the first chapter of the volume 1, that is an issue of share. You know very well, when we are talking about the companies, so for the companies, there are various types of the shares. And there are various types of the company. So, हम लोगों ने theoretical aspect पे पहले ही discuss कर लिया है कि what is a company, how many types of company, company कैसे fund arrange करती है by the debt fund as well as by the owners fund, and how many types of debentures and how many types of the shares, and you know very well a company अपने shares को issue करने के लिए basically दो स्टेप्स दो प्राइस पे वो इश्यू कर सकती है, दैट इज एन इश्यू एट पार एंड सेकंड इज इश्यू एट प्रीमियम. और अगर हम लोग बात करें फॉरफीचर ऑफ द शेयर की, तो अगर कोई शेयर होल्डर शेयर का पैसा देने में अनेबल रहता है, नहीं पे कर पाता है, तो सिचुएशन को कहते हैं दैट इज एन फॉरफीचर ऑफ द शेयर. यानी फॉरफीचर ऑफ शेयर इज अ सिचुएशन वेयर शेयर होल्डर फेल्स टू पे द कॉल्स मनी. इन दिस सिचुएशन कंपनी हैव अ ऑप्शन टू फॉरफिट सच शेयर. So, in today's video, let's will discuss the board question which are based on the issue of share. यानी हम board question को discuss करेंगे कि issue of share के situation में कौन-कौन से examination में questions आ चुके हैं. So, उसमें पहला सबसे पहला question आया है all over India 2012 में. That is, the question is very clear. Sundaram Limited purchased furniture for rupees 3 lakh from Ravindran Limited for 1 lakh were paid issue by drawing a promissory note in favor of the Ravindran Limited. The balance was paid by the issue of equity share of 10 each at a premium of 25%. बहुत ही सिंपल सा है. पहले सुंदरम ने क्या किया, एंट्री पास किया, तो ये आपको जनरल एंट्री किसमें पास करनी है, जनरल एंट्रीज in the books of Sundaram Limited. उसमें पहली एंट्री आपको क्या पास करनी है, सबसे पहला सुंदरम ने क्या किया, फर्नीचर परचेस किया कहां से, रविंद्रम फर्नीचर अकाउंट डेबिट टू रविंद्रम एंड द अमाउंट ऑफ द फर्नीचर इज 3 लाख और उसमें से जो 1 लाख रुपए का पेमेंट किया है उसने वो प्रोमिसरी नोट से किया है. तो आपको पता है जब भी हम कोई बिल्स के थ्रू कोई भी पेमेंट करते हैं जिसको क्या लिखते हैं, रविंद्रम टू बिल्स पेबल, कितने का 1 लाख. And number third and very common is the balance was paid by the liability balance was paid by the issue of equity share 10 each at a premium of 25%. तो उसके लिए आपको क्या निकालना पड़ेगा, number of issue share. तो number of share क्या formula था, purchase price divided by issue price, purchase consideration. तो 3 लाख में 1 लाख तो ऑलरेडी आपने पे कर दिया है, कितना बचा है 2 लाख और इश्यू किस पे करना है, 10 रुपीज का शेयर है, कितने का शेयर है 10 रुपीज का, उसे 25% पे इश्यू करना है. 25% मतलब 10 का 25% कितना आएगा, 2.5 दिया जा रहा है, 12.5. अब इस 12.5 को आपको क्या करना है, नंबर ऑफ शेयर्स में कन्वर्ट करना है. ठीक है, तो हाउ मेनी नंबर ऑफ शेयर्स will be issued by the company, let's see it.
So the number of issue share is 16,000 share. How many shares are there? 16,000 share. So third entry जब भी pass होगी तो हम क्या करेंगे? रविंद्रम को क्या कर रहे हैं? कितना देना है हमको? 2 lakh rupees balance. जिसमें हमने कितना शेयर इशू किया? 16,000 rupees का शेयर है, वो भी कितने का? 10 rupees का, तो हो गया 1,60,000. और 40,000 rupees जो है वो शेयर किसके इशू है? सिक्योरिटी प्रीमियम. सो द थर्ड एंट्री फॉर द इशू ऑफ द शेयर दैट इज इन रविंद्रम अकाउंट डेबिट 2 lakh, टू शेयर कैपिटल 160, टू सिक्योरिटी प्रीमियम 40,000. Okay, so let me move to the next question. The next question is related to the issue of share for consideration other than cash. इसमें आपने देखा पहले हमने furniture खरीदा, फिर उसको bills payable issue किया, फिर balance amount के लिए हमने share issue किया at premium. So next question जो है ये all over India 2013 में आया हुआ है. And the question is very clear. Nikhil Limited purchased a running business from Sonia Limited for a sum of 22 lakh by issuing 20,000 fully paid up equity share of 100 each at a premium of 10%. Assets and liability consist of the following. तो आपको पता है पहली entry क्या होती है? सारी assets को debit और सारी liabilities को credit. तो कौन कौन सी assets हैं? Machinery account debit. दूसरा है आपका debtors debit. Stock debit, next is building debit, next is bills payable is to be credit, and amount कितना कितना है? Machinery का है 7 lakh, debtor का है 2,50,000, stock का है 5 lakh, बिल्डिंग का है 11,50,000 और बिल्स पेबल का है 2,50,000. ठीक. एंड आपको जर्नल एंट्री पास करनी है. सो जो बैलेंस अमाउंट है कितने का? परचेस कंसिडरेशन है फॉर अ सम ऑफ रुपीज 22 lakh. सो इट इज इन परचेस कंसिडरेशन. निखिल लिमिटेड परचेज अ रनिंग बिजनेस ऑफ सोनिया लिमिटेड. तो दिस इज इन परचेस कंसिडरेशन. सोनिया लिमिटेड की वैल्यू कितनी है? 22 lakh. तो जो बैलेंस आएगा अगर डेबिट में आएगा तो इट विल बी नोन एज गुडविल, और क्रेडिट में आएगा तो उसे कैपिटल रिजर्व बोलेंगे. कितना है? 7, 8, 9, 9, 5, 14, 14, 11, 25, 26 lakh. एंड इधर कितना आ रहा है? 24,50,000. सो बैलेंस किधर आ रहा है? क्रेडिट में. तो हम किस नाम से दिखाएंगे इसको? कैपिटल रिजर्व के नाम से. एड करके देख लो, 11,50, 250, 13, 14, 21, 25, 26, 24, 150. कैपिटल रिजर्व इज 150. एंड आफ्टर दैट हम लोग क्या करते हैं? शेयर इशू करना है उसको. कितने का शेयर इशू करना है? 100 रुपए का शेयर है और प्रीमियम कितना है? 10%. तो सेकेंड एंट्री क्या होगी आपकी? एंट्री नंबर 2 की सोनिया लिमिटेड को हमको कितना रुपए पे करना है? 22 lakh. ठीक. और कितना शेयर है? एज एन 100 plus 10%. तो नंबर ऑफ शेयर निकाल लो. नंबर ऑफ इक्विटी शेयर परचेस कंसिडरेशन 22 lakh, और एक शेयर कितने का है? एक शेयर है आपका 100 plus premium 110. सो ये हो गया आपका 20,000 शेयर. सो इक्विटी शेयर कितना इशू किया गया? 20,000 शेयर, और एक शेयर कितने का है? 10 rupees का. तो ये 100 rupees का. सो ये हो गया आपका 20 lakhs. एंड रेस्ट ऑफ द अमाउंट को हम लोग क्या बोलेंगे? सिक्योरिटी प्रीमियम, दैट इज 2 lakh. सो ये आपका हो गया इशू ऑफ शेयर फॉर कंसिडरेशन अदर देन कैश. इसमें हम लोगों ने पहले क्या किया? सारी एसेट्स को डेबिट किया और सारी लाइबिलिटीज को क्रेडिट किया. एंड द बैलेंस अमाउंट जो है वो क्या? अगर डेबिट में कम पड़ता तो गुडविल, क्रेडिट में कम पड़ता तो कैपिटल रिजर्व की तरह ट्रीट किया. एंड आफ्टर दैट हमने सोनिया लिमिटेड को क्या किया? 22 lakh rupees पे करना था. देख लो,
तो हमने उसको पे आउट कर दिया 22 लाख रुपीज को। कैसे पे आउट किया? हमने उनको 20 लाख रुपीज का शेयर दिया विच आर इशूड एट प्रीमियम। प्रीमियम कितना परसेंट था? 10%। 100 का 10% कितना आएगा? 110। तो इश्यू प्राइस हो गया 110। तो नंबर ऑफ शेयर कितने इशू हुए? 20,000। सो द एंट्री इज सोनिया लिमिटेड अकाउंट डेबिट टू इक्विटी शेयर कैपिटल टू सिक्योरिटी प्रीमियम दैट इज इन 2 लाख। सो टोटल अमाउंट विल बी 22 लाख। लेट्स वी मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है ऑल ओवर इंडिया में आया है 2013 कंपार्टमेंट में। एंड द क्वेश्चन इज वेरी क्लियर। जे लिमिटेड परचेज अ मशीनरी ऑफ ₹5 लाख फ्रॉम के लिमिटेड। जे पेड 40,000 इन कैश एंड द बैलेंस अमाउंटेड बाय इशू ऑफ इक्विटी शेयर ऑफ 100 ईच एट 25 पर शेयर प्रीमियम इन फेवर ऑफ के लिमिटेड। तो जे लिमिटेड ने मशीनरी खरीदा के लिमिटेड से। तो पहली एंट्री मशीनरी अकाउंट डेबिट टू के लिमिटेड। कितने की मशीनरी खरीदा? 5 लाख रुपीज की। और इमीडिएटली कितना पे कर दिया? के लिमिटेड टू कैश कितना पे कर दिया? 40,000। उसके बाद हम लोग क्या निकालेंगे? नंबर ऑफ इशू शेयर। कैसे निकलता है? फॉर्मूला होता है परचेस कंसीडरेशन अपॉन इशू प्राइस। तो कितना पे करना है? 5 लाख पे 40,000 पे आउट कर दिया है, बचा कितना है? 460। और इशू प्राइस कैसे निकलेगा? इशू प्राइस निकलेगा, ₹100 का शेयर है और ₹25 प्रीमियम है, तो 125 आप निकालो तो आ जाएगा नंबर ऑफ शेयर। और उसके बाद आपको क्या करना होगा? के लिमिटेड डेबिट टू शेयर कैपिटल टू सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व, जिसमें ₹100 का शेयर है और ₹25 प्रीमियम का। टोटल जितना पे करना है 460। ऑटोमेटिक देखना उतनी वैल्यू आएगी। 460 डिवाइडेड बाय 125 अगर आप करेंगे तो कितना आएगा? दैट इज 3680। सो ये हो जाएगा 3680। तो ये वैल्यू हो जाएगी 368,000, 3,68,000। एंड द बैलेंस अमाउंट 460 और 368 का जो डिफरेंस अमाउंट है आप उसको किस तरह से ट्रीट करेंगे? प्रीमियम की तरह ट्रीट करेंगे। 460 माइनस 360। ये मुझे लगता है अप्रोक्सीमेट आएगा 92,000। ओके, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 2013 कंपार्टमेंट में जो ऑल ओवर इंडिया में क्वेश्चन आए थे उस पर हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया। आगे हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन पे, जो ऑल ओवर इंडिया 2014 में आया था और ये स्टेप दो स्टेप में क्वेश्चन आए थे। तो उस क्वेश्चन को पहले हम लोग देखते हैं, उसके बाद उसके सॉल्यूशन पे मूव ऑन करते हैं। देखिए क्वेश्चन है 2013 कंपार्टमेंट में आया, ऑल ओवर इंडिया 2014 में आया है क्वेश्चन। ऑल ओवर इंडिया 2014 में क्वेश्चन आया हुआ है और ये क्वेश्चन में क्या है? पास्ट नेसेसरी जर्नल एंट्री इन द बुक्स ऑफ गोपाल लिमिटेड, इन द बुक्स ऑफ गोपाल लिमिटेड। ठीक है, इसमें पहली बात बोला है परचेस फर्नीचर फॉर 2,50,000 फ्रॉम मैसर्स फर्नीचर मार्ट। द पेमेंट वॉज टू मैसर्स फर्नीचर मार्ट वॉज मेड बाय इशूइंग इक्विटी शेयर ऑफ 10 एट ईच एट अ प्रीमियम ऑफ 25%। सो उसमें आपने पहले फर्नीचर खरीदा, तो पहली एंट्री क्या होगी? पहले पार्ट की पहली एंट्री फर्नीचर अकाउंट डेबिट टू, कहां से खरीदा? फ्रॉम मैसर्स फर्नीचर लिमिटेड या फर्नीचर मार्ट एंड द वैल्यू इज 2,50,000।
50,000. Second is the payment made to Messrs. Furniture Mart was made by issuing equity share of 10 each at a premium of 25%. So, आपको प्रीमियम पे शेयर इशू करना है मैसर्स फर्नीचर मार्ट अकाउंट डेबिट टू इक्विटी शेयर कैपिटल टू सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व. इसके लिए आपको पहले क्या निकालना पड़ेगा, नंबर ऑफ इशू शेयर कितना आपने पेमेंट किया कितना पेमेंट करना है 250,000 अभी जस्ट हम लोगों ने निकाला, और इशू प्राइस कितना है, एक शेयर कितने का है 100 और 25 पे इश्यू है तो कितना हो गया 125 टोटल हो गया ये 125. ये तो कितना हो जाएगा 125 के कितने टाइम्स में जाएगा टू टाइम्स में 1, 2, 3 टोटल 2000 शेयर आ दिया. सो 2000 शेयर कितने पे इश्यू करना है 100 पे और 2000 शेयर कितने पे इश्यू करना है 25. ये हो गया आपका 2 लाख और ये हो गया 50,000 टोटल हो गया 2,50,000. ये पहला टाइप का क्वेश्चन इसमें पूछा गया था 2014 में. उसके बाद सेकंड पूछा गया था 2014 में. सिमिलरली इसमें सारी एसेट्स के नेम गिवन थे, जैसे दिया है परचेज अ रनिंग बिजनेस फ्रॉम अमन लिमिटेड फॉर अ सम ऑफ 15 लाख. 15 लाख का खरीदा. पेमेंट में आपने क्या किया 12 लाख रुपीज वॉज मेड बाई द इशू ऑफ फुली इक्विटी शेयर ऑफ 10 ईच एंड द बैलेंस बाय बैंक ड्राफ्ट, यानी 10-12 लाख का आपने क्या किया बैंक पेमेंट कर दिया, 3 लाख बचा उसका बैंक ड्राफ्ट दे दिया. एसेट्स क्या क्या आई आपके पास, पहला तो एसेट्स टेक ओवर करते हैं, प्लांट डेबिट 350, स्टॉक डेबिट, स्टॉक आया आपका 450, उसके बाद लैंड एंड बिल्डिंग 6 लाख, thereafter sundry creditor ये आया आपका 1 लाख. अब आप फाइंड आउट करो क्योंकि आपने किससे खरीदा है रनिंग बिजनेस, अमन लिमिटेड से कितने में खरीदा है, अमन लिमिटेड से खरीदा है आपने 15 लाख में. एक यहां पे छोटी सी मिस्टेक हुई है कि क्रेडिटर तो क्रेडिट होगा ना, टू क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स कितना है 1 लाख. अब आप मैच करो इधर कितना आ रहा है 4378 और 614, इधर कितना आ रहा है 16, तो इधर कम आ रहा है तो उसको किस नाम से शो करेंगे, गुडविल बैलेंसिंग फिगर्स. ठीक, तो गुडविल कितना आ रहा है इस पर ध्यान रखिएगा 6, 4, 10, 10, 3, 13, 14 और इधर 16 आ रहा है तो 2 लाख रुपीज बैलेंस आया है गुडविल. पहला प्लान क्लियर हो गया. दूसरा आपको अमन लिमिटेड को पेमेंट भी करना है, सो उसकी एंट्री होगी अमन लिमिटेड अकाउंट डेबिट. क्या देना है उसको, शेयर देना है जिसमें से 15 लाख रुपए है टोटल पे करना है, जिसमें आपको शेयर कितने का देना है, शेयर देना है आपको 12 लाख रुपीस का शेयर देना है और बाकी बैंक ड्राफ्ट इशू करना है तो 2 लाख 3 लाख. So this is the solution of the question which asked by the CBSE in the year 2014, and this question is related to the issue of share for consideration other than cash. So please note down the solution in your copy properly. Exam, and the question is very clear. Pass necessary journal entry at the time of the dissolution of the partnership form. The first case is expense of dissolution ₹500 were paid by John. So realization expense ₹500 किसने पे किया, पार्टनर ने. So the entry will be realization account debit to John's capital and the amount is ₹500. The second will be your number second. Johnny, a partner, agreed to bear the dissolution expense for a commission of 750 and actual dissolution expense 650 were paid by Johnny. Yani Johnny ko ye agree kiya gaya ki wo dissolution expense bear karega ₹750 commission lekar.
एक्चुअल पैसा 650 रुपए हुआ है जिसे जॉनी ने पे किया, विच इज वेरी गुड। सो फर्म को केवल कितना पे करना है जॉनी को? ओनली 750। सो द आंसर इज रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट। फर्म के लिए क्या होगा? ओनली 750। वो कितना पे कर रहा है इससे फर्म को कोई मतलब नहीं, क्योंकि उसी को डिसोल्यूशन एक्सपेंस पे करने के लिए कहा गया। थर्ड, बोनी अ पार्टनर agreed to look over after the dissolution work for a remuneration of 3,700. He also agreed to bear dissolution expense. An actual dissolution expense 4,200 were paid by Boni from the firm's cash. Firm से पैसा लेकर उसने 4,200 रुपए bear किए। So firm को कितना देना था उसे? Remuneration 3,700 रुपए और उसे खर्चा भी bear करना था। Actual पैसा हुआ 4,200। फर्म को उसे कितना देना था? 3,700। इसका मतलब फर्म को अब उससे लेना होगा। 3,700 देना था, उसने फर्म से कितना ले लिया? 4,200। तो फर्म और कितना? 500 रुपीस और उससे क्या करेगी? रिवर्स चार्ज करेगी। सो इस क्वेश्चन में अगर आप देखो, दैट इज एन थर्ड, इट विल बी अ 3,700 will be reverse charged by the firm from the Boni's capital. आप चाहो तो इसकी दो increase भी कर सकते हो। So remuneration कितना देना था? Remuneration देना था 3,700 रुपए। तो उसका आप एक part कर सकते हो, realization debit to Boni's capital 3,700। But Boni ने क्या किया? पैसा ले लिया फॉर्म से कितना? 4,200। तो एक तरह से बोनी की कैपिटल 500 से रिवर्स चार्ज हो जाएगी। आप चाहें तो उसका कंबाइन एंट्री भी कर सकते हैं। नंबर फोर विल बी अ सोनी अ पार्टनर वॉज अपॉइंटेड टू लुक आफ्टर द डिसोल्यूशन वर्क फॉर अ रेम्युनरेशन ऑफ रुपीज 10,000। सोनी एक पार्टनर है जिसे अपॉइंट किया गया कि डिसोल्यूशन वर्क तुम देखना और तुम्हें 10,000 रुपए मिलेगा। सोनी एग्रीड टू बियर द डिसोल्यूशन एक्सपेंस और सोनी ने एग्री किया कि वो डिसोल्यूशन एक्सपेंस भी बियर करेगी। सोनी टूक अवे स्टॉक वर्थ रुपीज 10,000 एज हिज रेम्युनरेशन। सोनी ने स्टॉक ले लिया 10,000 रुपए अपने रेम्युनरेशन। स्टॉक हैज ऑलरेडी बीन ट्रांसफर टू रिलेशन अकाउंट और स्टॉक ऑलरेडी रिलेशन अकाउंट में ट्रांसफर है। तो सोनी ने को 10,000 का डिसोल्यूशन के लिए पैसा मिलना था, लेकिन फर्म ने क्या किया? उसको एक तरह से कह सकते हो कि स्टॉक दे दिया उसके बदले, यानी कैश के बदले क्या दे दिया? स्टॉक। तो यू नो वेरी वेल कि सोनी को क्या किया गया? रिलेशन अकाउंट से 10,000 रुपए का स्टॉक दे दिया गया। सो यहां पर सोनी की कैपिटल क्या होगी? डेबिट होगी और रिलेशन क्रेडिट होगा, क्योंकि सोनी ने 10,000 रुपए का स्टॉक ले लिया। ठीक है, यह है फोर्थ का बी। और दूसरी बात यहां पर यह भी थी कि रिलेशन एक्सपेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो उसे 10,000 मिलना भी चाहिए था, क्योंकि उसने को उसने क्या बियर किया था? डिसोल्यूशन एक्सपेंस। तो एक तरह से क्वेश्चन इतना कॉम्प्लिकेटेड करके पूछा था, स्टूडेंट विल कंफ्यूज्ड। ये स्टॉक टेक ओवर की एंट्री, जब कोई पार्टनर कोई भी एसेट्स टेक ओवर कर लेता है बिजनेस की, तो सिचुएशन में क्या होता है? उस सिचुएशन में हम क्या करते हैं? पार्टनर्स कैपिटल टू रिलेशन करते हैं, और जब रिलेशन एक्सपेंस पेड करना होता है किसी पार्टनर को, तो उस सिचुएशन में हम लोग क्या करते हैं? रिलेशन टू पार्टनर्स कैपिटल करते हैं। नंबर फिफ्थ विल बी विक्की अ पार्टनर एग्री टू लुक ओ आफ्टर द डिसोल्यूशन फॉर रेम्युनरेशन 12,000। विक्की ने को एग्री किया गया कि वो डिसोल्यूशन वर्क रेम्युनरेशन पे करेगा 12,000 रुपए। विक्की ने ऑल्सो एग्रीड किया कि वो डिसोल्यूशन एक्सपेंस भी बियर करेगा, और एक्चुअल डिसोल्यूशन एक्सपेंस कितना हुआ? 12,500 रुपए, 12,500 पेड बाई अनदर पार्टनर क्लाइव ऑन द बिहाफ ऑफ विक्की। पे करना था किसे? विक्की को। पे किसने कर दिया? क्लाइव ने, दूसरे पार्टनर ने। यहां थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हुआ। पहले डिसोल्यूशन वर्क के लिए कितना दिया गया? सो एंट्री विल बी रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू
the keys capital कितना देना था फॉर्म को से 12,000 और जब डिसोल्यूशन एक्सपेंस की बारी आई तो विक्की को पैसा देना था, दे किसने दिया, क्लाइव ने, वो भी 12,500 रुपए दिया, यानी क्लाइव किससे लेगा, विक्की से, तो विक्की की कैपिटल को हम क्या करेंगे डेबिट और क्लाइव की कैपिटल कर देंगे क्रेडिट, क्योंकि जिसने पे किया वो अब पैसा उससे ले लेगा, रिटर्न बैक ले लेगा विक्की से और विक्की की कैपिटल में से 500 डिडक्ट करेगा। सो ये क्वेश्चन आया था, टोटल 5 एंट्रीज आर देयर, 5 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसका आपको जन एंट्री पास करना था। ओके, सो प्लीज नोट डाउन द सॉल्यूशन इन योर कॉपी प्रॉपरली बट विद द फॉर्मेट, डेट पर्टिकुलर, LF अमाउंट, डेबिट अमाउंट, क्रेडिट के साथ और प्रॉपर नरेशन के साथ आपको क्या करना पड़ेगा, इसकी जन एंट्री पास करनी होगी। ओके, सो लेट्स वी टेक द वन मोर क्वेश्चन विच आस्क्ड इन द ईयर 2017 ऑल ओवर इंडिया। सो क्वेश्चन विच आर आस्क्ड इन ऑल ओवर 2017 इन द कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन एंड द क्वेश्चन इज वेरी क्लियर। SECO Limited took over all the assets of 4,80,000 and liabilities of 80,000. So the first entry, that is in sundry assets account debit to sundry liabilities, and the value of the sundry assets is 480 and liabilities is 80. From the Mittal Limited, where? From the Mittal Limited, and the value of the Mittal Limited is, the purchase consideration is 3,20,000. So balance amount kidhar aa raha hai? In the credit side, to usse hum log kya karenge? Credit side mein post kar denge, 480 and 4, the balance is 80,000. Ye ho gaya aapka capital reserve. सेकेंड इस क्वेश्चन में आगे कह रहा है फर्दरली कि 20,000 वर पेड बाय एन एक्सेप्टेंस इन द फेवर ऑफ मित्तल लिमिटेड पेबल आफ्टर 3 months एंड द बैलेंस बाय इशू ऑफ द फुल्ली पेड अप 8% प्रेफरेंस शेयर ऑफ 100 ईच एट अ प्रीमियम ऑफ 50%। सो हम इसमें क्या कर रहे हैं, मित्तल लिमिटेड को 3 months का बिल्स पेबल पे कर रहे हैं। सो द जर्नल एंट्री विल बी अ Mittal Limited account debit to bills payable and the value of the bill is 20,000. And balance amount कितना बचा? 320 में 20 pay कर दिया, balance कितना बचा? तो number of issue share निकल जाएगा। कैसे? 3 lakh एंड द इशू प्राइस कितना शेयर है, एक शेयर है 100 का जिसमें प्रीमियम कितना है 50%। सो 150 इक्वल्स टू 20,000 शेयर्स। सो नंबर थर्ड इंट्रीज के लिए यू कैन सी दैट हम मित्तल लिमिटेड को क्या दे रहे हैं, शेयर दे रहे हैं, कौन सा शेयर, प्रेफरेंस शेयर। सो 28% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और क्या पे कर रहे हैं, टू सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व। हाउ मेनी शेयर्स, 20,000 शेयर और एक शेयर कितने का है 100, सो ये हो गया आपका 2 lakh, 2 lakh और 20,000, यू कैन सी दैट 3 lakh हमें पे करना है, 2 lakh आपका हो गया ये और 50 रुपीज आपका क्या आ गया, ये 2,000 शेयर होगा, 2,000 50 दैट इज 1 lakh। सो टोटल हम लोगों को कितना पे करना था मित्तल को, 3 lakh। सो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है फॉर योर फाइनल एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। सो यू कैन सी दैट द अमाउंट, एक बार फिर से मैं दिखा देता हूं, पहले आपने एसेट्स परचेस किया 8 लाख रुपीस की लायबिलिटीज एंड मित्तल लिमिटेड का परचेस कंसिडरेशन 320, सो द डिफरेंस इज 80,000 एज एन कैपिटल रिजर्व
और उसके लिए आपने क्या एक इशू किया बिल्स पेबल 20,000 का, तो 3,20,000 में 20,000 का बिल पेबल आपने पे कर दिया। सो कितना बचा, 3 लाख आपको पे करना है 150 के रेट से, क्योंकि 100 रुपए का शेयर है और 50 रुपीज आपको प्रीमियम देना है। ठीक, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर 2,000। सो मित्तल लिमिटेड डेबिट 3 लाख, 2,000 शेयर 100 रुपीज का आपने दिया, ऑफ 2,000 शेयर 50 रुपीज का प्रीमियम पे किया। सो ये है सॉल्यूशन, प्लीज नोट डाउन दिस सॉल्यूशन इन अ कॉपी।